हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर और स्वागत है आपका ओला वाले वीडियो में, जहां पर आप देख रहे होंगे कि स्क्रीन पर रिवर्स आ रहा है क्योंकि मैंने रिवर्स कर रखा है, रिवर्स मोड सेलेक्ट कर रखा है। क्योंकि अगर मैं इसको आगे से स्पोर्ट मोड में निकालता हूं तो थोड़ा ज़्यादा मेरे को डैमेज धीरे धीरे डैमेज आएगा। इससे बढ़िया मैं रिवर्स में थोड़ा सा ही अपने को चलना पड़ेगा। लेकिन अब मैंने जैसे कि रिवर्स डाल दिया है और मैं देखिए जैसे ही इसको ऐसे करता हूँ एक सीटी की सी आवाज़ आती है, आप सुनना। ये देखिए, आ रही होगी आपको आवाज़। ये देखिए, हिल नहीं रही है गाड़ी। लेकिन अब क्या है कि मैं इसको थोड़ा सा धक्का दूंगा तब चलेगी ये। अब देखना, ये देखिए, थोड़ा सा इसको क्या है, अपने पैर से बैक करना ही पड़ता है और ये आगे वाला हैंडल बिल्कुल सीधा रखना पड़ता है, तभी निकलती है, नहीं तो कट जाती है। और आसानी से निकल गई है ये गाड़ी। और ऐसे आप गाड़ियों को निकाल सकते हो आराम से। और अगली वीडियो के लिए चैनल पे बने रहें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।